जंगल में भालू बाबा और उनका नन्हा भालू घूमने निकले। नन्हा भालू बोला, पापा क्या हम झरने तक जा सकते हैं? भालू बाबा हंसते हुए बोला, चल बेटा, लेकिन रास्ते में किसी को परेशान नहीं करना। दोनों मिलकर चलते हैं, झरने के पास बैठते हैं। नन्हा भालू बोला, आपके साथ घूमना सबसे अच्छा लगता है। भालू बाबा ने कहा, और तुझसे अच्छा बेटा कोई नहीं। इसलिए बेटा, इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब कर दो।